Welcome with a new recipe. Today I am going to make club sandwich. क्लब सैंडविच के लिए जो जो इंग्रेडिएंट्स ज़रूरी है वो है ब्रेड, क्यूकम्बर, ऑनियन, टोमेटो, केचप, चीज़, बटर एंड मेयोनीज एंड चॉइस ऑफ योर वेजिटेबल्स। तो क्लब सैंडविच के लिए मैं पहले ब्रेड को अच्छे से कट कर लूँगी, उसके चारों कॉर्नर। लाइक दिस। ऐसे मैं 2 ब्रेड का ही कॉर्नर को कट कर लूँगी। अब मैं एक ब्रेड के ऊपर थोड़ा मेयोनीज ऐड करूँगी। मेयोनीज को पूरी ब्रेड के ऊपर अच्छे से मिक्स कर लूँगी। उसके बाद मैं ब्रेड के ऊपर धीरे धीरे साइड कॉर्नर पे टमाटो ऐड करूँगी। उसके ऊपर ऑनियन और ऑनियन के ऊपर क्यूकम्बर और ब्रेड को थोड़ा बड़ा साइज का लेना जैसे कि सैंडविच दिखने में अच्छा लगे। अब दूसरे ब्रेड के ऊपर मैं ग्रीन चटनी ऐड करूँगी। आप चाहो तो ग्रीन चटनी या सॉस या फिर इस पोर्शन को स्किप भी कर सकते हो। मैं ऐसे ग्रीन चटनी को अच्छे से अप्लाई करूँगी ब्रेड के ऊपर। अब इसके ऊपर मैं एक वेजिटेबल पूर ऐड कर रही हूँ। अब अपनी मनपसंद कोई भी पूर इसके ऊपर अप्लाई कर सकते हो। जो जो सब्ज़ी आप खाना पसंद करते हो उसको बॉईल करके लाइट ऑयल में थोड़ा फ्राई कर लेने से एक पूर बिल्कुल रेडी हो जाता है। इसका रेसिपी मैं किसी वीडियो पे शेयर करूँगी आपके साथ। अब मैं चीज़ को छोटा छोटा टुकड़ा करके इसके ऊपर ऐसे स्प्रेड कर दूँगी। मैं इधर अमूल की स्लाइस चीज़ यूज़ कर रही हूँ। आप इसके ऊपर मैं थोड़ा ब्लैक सॉल्ट एंड ब्लैक पेपर यूज़ करूँगी और एक स्लाइस को दूसरी स्लाइस के ऊपर ऐसे अच्छे से फोल्ड करके रख दूँगी। इसके बाद मैं सैंडविच को सैंडविच मेकर पे या फिर ताव के ऊपर सेक लूँगी। करने के बाद अब मैं इसको चारों कॉर्नर से अच्छे से कट कर लूँगी। सैंडविच ट्रायंगल शेप पे होती है लेकिन एक क्लब सैंडविच में 4 कॉर्नर में 4 टुकड़ों में काटूँगी। उसके बाद मैं ये 4 टुकड़ों को ऐसे डेकोरेशन किया और उसके ऊपर मैं थोड़ा केचप लगा दी। आप चाहो तो ट्रायंगल शेप में भी यूज़ कर सकते हो लेकिन मुझे ये क्लब सैंडविच ऐसे शेप में पसंद है तो मैं इसको 4 टुकड़ों में करके ऐसे डेकोरेशन करती हूँ उसका।